होना होगा देखा जाए। हाँ लेकिन मुझे लगता है मैं बहुत अरसे पहले बैठा हूँ। मैं अपनी ज़िंदगी को अपने लिबास की तरह दामन की तरह खींचती हूँ और अक्सर मुझे जिंदा रहने की ख्वाहिश नहीं रहती। ये सब बकवास है। जाहिर है मैं ऐसी हालत में दहेज से निकालना चाहिए। और फिर मैं हमेशा अपना को संभाल के रखती हूँ। मेरे बाल मेरे लिबास हमेशा बेहतरीन हालत में होते हैं। क्या तुमने मुझे खुद को घर से बाहर हटा के बाग तक भी कभी घरेलू कपड़ा पर नजर आई हो? कभी तुमने मेरे बाल निकले हुए देखे हैं? हाँ, हरगिज़। अगर ये है तो इसलिए क्योंकि मैं अपने को संभाल के रखती हूँ। मैंने अपना को सब कुछ करने की इजाजत नहीं थी जो बाग औरतें करती हैं। अरे तुम छप्पड़ छप्पड़ करती रहती हो। मैं अभी भी एक जवान लड़की का किरदार अदा कर सकती हूँ। मैं किताब खोले बैठा हूँ। आगे चलूं? हम मकई के जखीरे और चूहों पर रुक गए थे। चूहे? हाँ पढ़ो आप। बल्कि मुझे दो। हाँ पढ़ो आप। बल्कि मुझे दो मेरी बात। ये बिल्कुल ऐसे है जैसे कोई पंसारी अपने दुकान में चूहे पालने शुरू करे। लेकिन आजकल मुसन्निफ को घर उगाने का फैशन चले गया। चुनाचा अगर कोई और किसी मुसन्निफ के बारे में इरादा करती है तो वह हर दर्जाए इल्तिफात और सितारिश और तोहफों से उसे काबू बनाती है। फ्रांस में भी ये हर्ब इस्तेमाल की जाती है, लेकिन यहाँ ऐसा कुछ नहीं। यहाँ तो जब कोई औरत किसी मुसन्निफ के बारे में इरादा करती है तो पहले इसकी उस किस्म से राजी होती है। बहुत बहुत शुक्रिया। आपको बहुत दूर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मिसाल के तौर पे मुझे और ट्रेगोइन को ही देख लीजिए। तो हम सब खुश हैं। खुश, हर्षाश, बरसात, मुस्कुराहटें और रौनकें। धूप और मुस्कुराहटें। हमारे पापा सलीमा शहर गए और हम सब 3 दिन तक बादलों की तरह आजाद। मैं भी बहुत खुश हूँ और पूरी तरह आपकी। तस्वीर की तरह खूबसूरत लग रही है तो आज। खूबसूरत भी और समझदार भी। हाँ बिल्कुल तारीफ मत करो, ये बच्चे बुरी होते हैं। ट्रेगोइन कहाँ है? वो झील पर मछली का शिकार कर रहे हैं। आप क्या पढ़ रही हैं? मोक्सान, अगला हिस्सा ना दिलचस्प और ना सच। मैं परेशान हूँ। कोई बता सकता है मेरे बेटे के साथ क्या मसला है? वो हर वक्त इतना बदमिजाज और चिड़चिड़ा क्यों रहता है? सारा दिन इतना बदमिजाज और चिड़चिड़ा क्यों रहता है? सारा दिन झील पे गुजारता है, मुझे मुश्किल से ही नजर आता है। कोई चीज उसे घुन की तरह खाए जा रही है। और उनके ड्रामे में से कुछ सुनाओ। क्या तुम वाकई ये चाहती हो? वो तो बहुत खुश सा खेल है। जब वो उसे पढ़ता है तो उसकी आंखें चमकने लगती हैं। उसका चेहरा पीला हो जाता है। बहुत उदास सी आवाज है उसकी। किस शायद सोते रहो, सोते रहो। पेट्रोशा! क्या तुम सो रहे हो? बिल्कुल नहीं। तुम किसी से मशवरा क्यों नहीं करते? ये ठीक बात नहीं है। मुझे तो खुशी होगी तो डॉक्टर मुझे देखे। ये वाला डॉक्टर तो मुझ पर तवज्जो ही नहीं देता। अच्छा, अब डॉक्टर देखे तुम्हें जब तुम 60 साल के हो चुके हो। मैं 60 साल तक हूँ तो भी जिंदा तो रहना चाहता हूँ। ठीक है, तो फिर मलेरिया के चंद खतरे ले लो। मेरे ख्याल से अगर ये किसी पुरफिजा मकाम में चल रहा है तो इनके लिए बेहतर होगा। किसी पुरफिजा मकाम पर जाए न जाए इनकी मर्जी। क्या मतलब है तुम्हारा? मतलब इसका क्या समझाना? सीधी सी बात है। आपके भाई को सिगरेट छोड़ देनी चाहिए। बकवास। नहीं, बिल्कुल बकवास नहीं। तंबाकू और शराब सोचने समझने की तमीज खत्म कर देती है। एक सिगार और वोडका का एक गिलास पिए फिर आप अपने आप में नहीं रहते। आप कुछ और हो जाते हैं, आपकी अपनी शख्सियत मिला जाती है और आप उनको कोई दूसरा आदमी समझने लगता है। तुम्हारे लिए बातें बनाना बहुत आसान है। तुम अपना वक्त गुजार चुके हो। लेकिन मेरा मामला मुख्तलिफ है। मैंने 28 साल इंसाफ के महकमे में काम करते हुए काटे।